Today we will be talking about boiling and condensation. In previous class, I have given you an overview of boiling as well as condensation. So I'll just quickly go through process again. Basically, what do we have in boiling? Boiling is basically a process of converting liquid to gaseous form at its boiling point. ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट इट हैज़ टू बी डन एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट. सो वेन एवर एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट अ सब्सटेंस चेंजेस इट्स स्टेट फ्रॉम लिक्विड टू गैस एंड दिस फिनोमेना इज कॉल्ड योर बॉइलिंग. ये फिनोमेना जो आपका ये बॉइलिंग कहलाता है. दिस बॉइलिंग पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. नॉर्मली आपका जो कन्वर्जन होता है वी ऑल्सो हैव अनदर फिनोमेना दैट इज कॉल्ड वेपोरेशन. Evaporation is also the same process of converting liquid into gas, but that is basically that process does not take place at the boiling point, so we will not consider that as boiling. तो वो आपकी भी boiling नहीं होती, that is simply your evaporation. तो boiling आपकी क्या होती है? Boiling is converting of liquid to gases form at its at a fixed temperature, and that fixed temperature is called its boiling point. वो fixed temperature जो इसका वो boiling point कहलाता है, this is called your boiling. So what happens in boiling, that whenever a substance is being boiled, it is provided with heat energy. The substance absorbs that heat energy, and by absorbing that heat energy, what will happen? Its molecule will start vibrating fastly. So during their rapid vibration, they will strike with each other. They will hit with each other. They will hit the walls of the container, and when they will move and their speed will be increased. So when their speed will be increased, though they will be moving very fast, and because of their fast movement, their intermolecular distances is going to increase, and their intermolecular forces will be decreased. So because of this increase in intermolecular distances and decrease in intermolecular forces, the substance will then change its state from liquid to gas form, and then it will be converted into gaseous form. तो आपका जो भी आपका liquid है वो भी gas पे convert हो जाएगा. तो this is what happens in boiling. So whenever a substance is boiling, the boiling always take place at a fixed temperature. Boiling basically takes place at a fixed temperature, which is called boiling point, जो कि आपका boiling point कहलाता है. और until the whole of the liquid is being boiled and or converted into the gaseous form, its temperature does not change. So temperature आपका change नहीं होता जब तक कि आपका पूरे का पूरा जो liquid है वो convert ना हो जाए, वो अपनी state change ना कर ले. सर जी बेटा, सर आप इसके नोट्स अलग से अपलोड करेंगे या यही कॉपी करना? मैं अलग से भी कॉपी मतलब उसको करूँगा, अपलोड करूँगा. ठीक है, सो टेम्परेचर डज नॉट चेंज ड्यूरिंग बॉइलिंग अंटिल द होल liquid is boiled. तो जब तक आपका सारे के सारे लिक्विड आपको बॉइल नहीं कर जाएगा, इसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा. तो दिस इज वॉट बॉइलिंग इज. तो इसमें दो तीन चीज़ें आपने याद रखनी है. एक चीज़ आप इसकी डेफिनेशन याद रखनी है बॉइलिंग की, देन यू हैव टू रिमेंबर दैट हाउ बॉइलिंग टेक्स प्लेस. तो बॉइलिंग के लिए आपने बताना है कि सब्सटेंस इज heated, its molecule absorb heat energy, and by absorbing heat energy they start to vibrate fastly, they start to vibrate very rapidly. So during the rapid vibration they will exert force on the neighboring molecules, on the neighboring atoms. So with this force, what they will be doing, they will be increasing the intermolecular distances and decreasing the intermolecular forces. So when this phenomenon takes place,
then what happens? The substance will then change state, and it will change state from liquid to gaseous state. So whenever the state is being changed or the change of state is taking place, its temperature does not change. इसका जो temperature होता है वो temperature आपका change नहीं होता. So this is what boiling is. तो boiling जो आपका ये चीज़ होती है. Next जो आपका इसका reverse phenomenon है, that is your condensation. Okay, condensation is the reverse. Okay, reverse. Okay, condensation is the reverse process of boiling. In what is happening in condensation? In this process, gas changes into liquid. So, अगर आप किसी भी गैस को, if a gas is cooled, then what happens? It changes its state from gas into liquid state. So this phenomenon of changing of state from you know gas to liquid state, that is called a condensation. ये हमारा जो है वो condensation कहलाता है. This process called your condensation. So whenever a gas is cooled, its molecules start moving slowly. ठीक है, क्या आप अपलोड करते हैं गूगल क्लासरूम? क्या हुआ? हाँ करूँगा सब करूँगा टेंशन ना लो. जी करूँगा. सो वेन एवर अ गैस इज कूल्ड इट्स मॉलिक्यूल स्टार्ट मूविंग स्लोली. सो वेन एवर दे स्टार्ट मूविंग स्लोली व्हाट विल हैपन? देयर इंटर मॉलिक्यूलर डिस्टेंसेस intermolecular distances will decrease and intermolecular forces will increase. ठीक है, जैसे देखो हुआ क्या कि आपने किसी भी गैस को जब कूल डाउन किया तो व्हाट हैपन? उसके मॉलिक्यूल इट्स मॉलिक्यूल स्टार्ट मूविंग स्लोली एंड व्हेन द मॉलिक्यूल स्टार्ट मूविंग स्लोली तो दे विल कम नियर टू ईच अदर. सो व्हेन दे कम नियर टू ईच अदर देन व्हाट हैपन? द अदर मॉलिक्यूल will start attracting it. So when the other molecule will start attracting it, so there will be the force which is present between the molecules, that force is going to increase. Then what will happen? The gas molecule will then form clusters of liquids. Okay, the gas molecule will then form clusters of liquids. Liquid and they will start, you know, changing their state and they will change their state. So ये जो आपका phenomenon है, जिस phenomenon में whenever a gas is cooled, the gas changes its state from liquid to gaseous state. ये जो phenomenon आपका है, this phenomenon is called your condensation. ये phenomenon आपको जो है वो condensation कहलाता है. अच्छा, condensation also take place at fixed temperature. ठीक है, इट ऑल्सो टेक्स प्लेस एट फिक्स्ड टेम्परेचर विच इज बेसिकली द बॉइलिंग पॉइंट. यानी कि जिस टेम्परेचर पर लिक्विड आपको बॉयल करता है, कंडेंस भी उसी टेम्परेचर पर कर रहा होता है. ठीक है, सो लिक्विड जो आपको होते हैं, इसके जो कंडेंसेशन होता है, टेक प्लेस एट द सेम टेम्परेचर. फॉर एग्जांपल, लेट सपोज इफ यू हैव वाटर, तो वाटर जो आपका होता है दैट हैज अ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ 100 डिग्री सेल्सियस. सो वाटर कंडेंसेस एट 100 डिग्री सेल्सियस एज वेल. जिस टेम्परेचर पे आपका जो वाटर है बॉइल कर रहा होता है, उसी टेम्परेचर पे वाटर आपका जो कंडेंस भी कर रहा होता है. ठीक है, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस कंडेंसेशन, यू कैन आस्क मी राइट नाउ. ठीक है, और जब तक आपका जो सारा सारा लिक्विड जो आपका है वो कंडेंस नहीं कर जाता, उसका टेम्परेचर आपका चेंज नहीं होता. फर्स्ट द होल ऑफ द लिक्विड यू नो चेंजेस इनटू होल ऑफ द गैस चेंजेस इनटू लिक्विड स्टेट एंड आफ्टर चेंजिंग इट इनटू लिक्विड स्टेट देन इट्स टेम्परेचर स्टार्ट टू यू नो फॉल.
Okay, now this is another graph. ये वही वाला आपका ग्राफ है, but this graph is I think I've shown you this graph earlier as well. तो इस ग्राफ में जो पॉइंट फोर है, the point four is where boiling is taking place. At point four we have both liquid and gaseous state. और जैसे आप पॉइंट फोर को क्रॉस करते हैं नंबर फाइव पे, नंबर फाइव वी हैव द गैशियस स्टेट. तो ये जो आपका स्टेट यहाँ पे चीज टेक प्लेस कर रही है एट दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे आपकी जो चीज़ हो रही है दैट इज़ योर कंडेंसेशन. यानी नंबर फाइव जो आपका पॉइंट है, इस नंबर फाइव पॉइंट पर वी आर हैविंग कंडेंसेशन, भाई जो कंडेंसेशन हो रही है. दिस इज द वॉट वी हैव. ठीक है, तो ये आपको बॉइलिंग हो गया और ये आपका कंडेंसेशन हो गया. अच्छा, इसी का जो आपका एक रिवर्स है, ये आपका एक ग्राफ है. दिस इज द रिवर्स, दिस इज कॉल्ड योर कूलिंग ग्राफ. ये आपका कूलिंग कर्व कहलाता है. ये जो नीचे मैंने आपको ग्राफ दिखाया है, दिस इज बेसिकली योर हीटिंग कर्व. वाई इट इज हीटिंग कर्व? क्योंकि एज द टाइम इज इंक्रीजिंग, इट्स टेम्परेचर इज ऑल्सो इंक्रीजिंग. यानी कि टेम्परेचर आपका बढ़ रहा है, दिस मीन दैट यू आर हीटिंग दिस सब्सटेंस. लेकिन इस इन दिस सिचुएशन वॉट इज हैपनिंग वेन द टाइम इज इंक्रीजिंग, द सब्सटेंस टेम्परेचर इज डिक्रीजिंग. तो ये जो आपका टेम्परेचर डिक्रीज कर रहा है, दिस शोज दैट दिस इज योर कूलिंग कर्व. सो आपको जो कर्व होता है, कूलिंग कर्व होता है, वो बिल्कुल इसका रिवर्स होता है. कूलिंग कर्व स्टार्ट्स फ्रॉम हायर टेम्परेचर एंड देन इट गोज, देन इट मूव्स डाउन टूवर्ड्स द लोअर टेम्परेचर. तो ये जो आपका कर्व है, कूलिंग कर्व है, दिस कूलिंग कर्व शोज दैट इनिशियली जो आपका सब्सटेंस था दैट वॉज इन लिक्विड स्टेट. वो आपके लिक्विड स्टेट में था, आपने उसका टेम्परेचर जो है वो कम करना स्टार्ट किया. देन व्हाट हैपन, इट एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट इट चेंजेस इनटू सॉलिड फॉर्म. द सेम यू नो ग्राफ कैन बी यू नो यूज फॉर बॉइलिंग एंड कंडेंसेशन एज वेल. इफ दिस स्टेट, दिस वॉज योर यू नो गैशियस स्टेट, अगर ये आपका जो स्टेट है वो गैशियस स्टेट था, तो एट its you know boiling point the substance will change its state, the substance will change its form from liquid to solid form. Aur ye jo aapka liquid to solid sorry from gaseous to liquid form, aur ye jo gaseous liquid form mein state change hogi, that will take place at a fixed temperature, aur wo temperature uska jo hoga that will be the boiling point. Wo uska jo boiling point hi hoga. So this is the reason these are the steps, these are the processes जो कि normally हम लोग जो है पढ़ते हैं. So we have discussed four processes हमने study की अपनी दो classes में. We have studied boiling, we have studied condensation, we have studied melting and we have studied freezing. तो ये आपकी चार processes थे जो कि हमने study किए. तो ये चार processes थी जो आपने basic study करने हैं for your CIEs. लेकिन आपको जो दो प्रोसेस जो मैंने आपको करवाया था, सप्लीमेशन दैट इज नॉट इन योर सिलेबस, तो उसको जो है वो नहीं पढ़ेंगे, स्किप नहीं करेंगे. सॉलिडिफिकेशन दैट इज ऑल्सो यू नो चेंजिंग फ्रॉम गैस डायरेक्टली टू लिक्विड, गोस आउट डायरेक्टली टू सॉलिड, ये वाला प्रोसेस भी है उसको स्टडी नहीं करेंगे बिकॉज दीज प्रोसेस आर नॉट इन आवर सिलेबस. सो ये दो प्रोसेस को हम स्किप करेंगे. सो वी विल बी स्टडिंग ओनली दीज फोर प्रोसेसेस, बॉइलिंग, कंडेंसेशन, मेल्टिंग एंड फ्रीजिंग. अच्छा, इन चारों जो आपकी प्रोसेस मैंने आपको बताई है, यू हैव टू रिमेंबर फोर थिंग्स इन दीज फोर प्रोसेसेस. नंबर वन, यू हैव टू रिमेंबर द डेफिनेशन ऑफ ईच एंड एवरी वन ऑफ देम. चारों की जो डेफिनेशन है वो आपको याद रखनी है. नंबर टू, यू हैव टू रिमेंबर दैट वेन एवर द चेंज ऑफ स्टेट इज टेकिंग प्लेस, वेदर बॉइलिंग इज टेकिंग प्लेस, कंडेंसेशन इज टेकिंग प्लेस, और यू नो मेल्टिंग इज टेकिंग प्लेस और फ्रीजिंग इज टेकिंग प्लेस, इट इज टेकिंग प्लेस एट अ फिक्स टेम्परेचर. तो टेम्परेचर आपका फिक्सड होता है, टेम्परेचर डज नॉट चेंज, इट डज नॉट चेंज वेन एवर चेंज ऑफ स्टेट इज टेकिंग प्लेस. दैट इज दैट वॉज द सेकेंड पॉइंट जो कि आपने याद रखना है. थर्ड पॉइंट आपने इसमें याद रखना है कि वेन एवर हाउ दिस प्रोसेस आर हैपनिंग, यानी कि आपको बॉइलिंग में क्या हो रहा होता है, मॉलिकुलर लेवल पे क्या हो रहा होता है, फ्रीजिंग में क्या हो रहा है, और ये आप जो चारों प्रोसेस मॉलिक्यूलर लेवल पे क्या हो रहा होता है. तो व्हाट इज हैपनिंग एट द मॉलिक्यूलर लेवल, यू हैव टू डिस्कस अबाउट द इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंसेज एंड देयर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस. तो ये जो चीज़ें आपने वो डिस्कस करनी है इसके अंदर. एंड द फोर्थ पॉइंट आपने जो याद रखना है, दैट इज देयर कर्व्स. तो आपके जो कर्व है, दिस द
कर्व फॉर बॉइलिंग एंड कंडेंसेशन, तो यू विल सिंपली यू नो बॉइलिंग यहाँ पर हो रहा है, कंडेंसेशन आपकी यहाँ पर हो रही है। सिमिलरली आपको जो मैंने आपको लास्ट टाइम ग्राफ दिखाया था, दिस वॉज द सेम ग्राफ, इस नंबर टू पे आपको जब वो मेल्टिंग हो रहा है और इसी नंबर टू पे जो आपका वो सॉलिडिफिकेशन भी हो रहा है। नंबर टू पे आपको जो है दैट वी हैव अ मिक्सचर ऑफ सॉलिड प्लस लिक्विड, और नंबर वन पे भी जैसे सॉलिड। तो ये जो आपके तो ग्राफ्स हैं, ये ग्राफ्स तो ये टोटल फोर पॉइंट्स हैं जो कि आपने याद रखने हैं रिगार्डिंग योर यू नो सी आईज, क्योंकि उसमें जो होगा आपसे क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा दोज क्वेश्चन विल बी रिलेटेड टू दीज फोर क्वेश्चन। ये जो आपको मैंने फोर क्वेश्चन अभी आपको बताएं, फोर पॉइंट्स आपको बताएं, इन्हीं फोर पॉइंट्स से रिलेटेड जो आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इफ यू हैव एनी क्वेश्चन बेटा यू कैन आस्क मी राइट नाउ। बेटा कंडेंसेशन ग्राफ जो आपका है यू विल जस्ट काम किया ग्राफ, वेट हाँ ये रख रहा कंडेंसेशन आपका सिर्फ ये वही आपका हीटिंग ग्राफ है, लेकिन दिस इज बेसिकली हीटिंग ग्राफ। तो इसमें नंबर फोर जो आपका है एट नंबर फोर बॉइलिंग इज टेकिंग प्लेस, नंबर फोर पे आपकी जो है वो बॉइलिंग हो रही है। तो यानी कि नंबर फोर के ऊपर यू विल बी हैविंग लिक्विड एज वेल एज यू विल हैव लिक्विड एज वेल एज गैस, वेयर एज इन नंबर फाइव में यू ओनली हैव गैस। यानी कि नंबर फोर पे आपकी बॉइलिंग स्टार्ट हो जाती है एंड दैट बॉइलिंग गोज ऑन जब तक कि आपका पूरा ऊपर जो लिक्विड है वो आपका बॉइल नहीं कर जाता। और अगर आप कंडेंसेशन की बात करें तो कंडेंसेशन में आप यू विल स्टडी इट इन रिवर्स। कंडेंसेशन में क्या हो रहा है कि नंबर फाइव पे इनिशियली यू आर एट नंबर फाइव में क्या था आपके पास यू सिंपली यू हैव गैस विच इज एट हाई टेम्परेचर। तो इस हाई टेम्परेचर गैस को आप जब कूल डाउन करेंगे, मैंने अगर यू कूल डाउन दिस हाई टेम्परेचर गैस व्हाट विल हैपन, इट्स मॉलिक्यूल विल स्टार्ट मूविंग क्लोजली एंड व्हेन दे स्टार्ट मूविंग क्लोजली तो उनके क्लोज मूव करने की वजह से व्हाट विल हैपन, दे विल चेंज देयर स्टेट फ्रॉम गैस टू लिक्विड स्टेट। और फिर आपको जो नंबर फोर है दोबारा से नंबर फोर रिवर्स में होगा, जिसमें कि नाव यू विल बी हैविंग अ मिक्सचर ऑफ यू नो लिक्विड एज वेल एज गैस। तो ये आपका रिवर्स प्रोसेस जो अगर आप कहेंगे, यानी इफ यू मूव फ्रॉम राइट हैंड साइड टूवर्ड द लेफ्ट हैंड साइड इन दिस ग्राफ एंड दैट विल बिकम योर कूलिंग ग्राफ, और ये जो आपका कूलिंग ग्राफ होगा दैट कूलिंग ग्राफ विल बी रिप्रेजेंटिंग द चेंज ऑफ स्टेट फ्रॉम कंडेंसेशन फ्रॉम लिक्विड फ्रॉम गैसेज टू लिक्विड स्टेट। और अगर आप राइट हैंड साइड लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड की तरफ जाएंगे दैन यू विल बी हैविंग द हीटिंग ग्राफ, और अगर आप रिवर्स जा रहे हैं दैन यू विल बी हैविंग योर कूलिंग ग्राफ। तो सेम ग्राफ आप यूज करते हैं एज फॉर हीटिंग एज वेल एज फॉर कूलिंग। यस एनी मोर क्वेश्चन अली अदर समझ में आ गया? Yes, sir. Okay, any more questions, beta? If you have missed this lecture, तो ये मैं upload कर दूँगा. I'll be sharing the link. तो उसको दोबारा देख सकते हैं. You can go through this again. Okay, but I think that's it. Your other class has started, so I'll be. Sir, आपने पिछली class में भी sir. जी जी. बोलो उजैफा सर, आपने पिछले क्लास के भी नोट्स नहीं अपलोड किए थे सर, बेटा आपने पिछली क्लास के नोट्स भी नहीं किए थे और सर वीडियो कर दी। पिछली क्लास के जो नोट्स हैं वो एक साथ ही अपलोड करूँगी, मेरे पास जो है ना ये पूरे आपको पूरा चैप्टर जो है उसको पूरे चैप्टर के नोट्स जो है वो पहले से मौजूद हैं। अगर मैंने आपको सारे नोट्स अभी अपलोड कर दिए दैन यू विल नॉट बी टेकिंग एनी पार्ट इन द क्लास, तो इसलिए मैं नोट्स आपको फाइनल में अपलोड करूँगा। अभी सिर्फ जो आपको मैं ये शेयर कर रहा हूँ चीज़ें, इससे आप सिर्फ गो थ्रू करें, जस्ट मेक योर माइंड मैपिंग, जो भी आपको माइंड मैप है इसको आप बनाएं एंड ट्राई टू क्लियर योर कॉन्सेप्ट, जो छपाई है वो बाद में करेंगे, ठीक है? छपाई बाद में करेंगे। यस एनी मोर क्वेश्चन बेटा? इफ यू डोंट हैव एनी क्वेश्चन यू कैन लीव द क्लास।